हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज का जो एक टॉपिक है वो है कि आप घर बैठे सिर्फ कीबोर्ड से किस तरह से फ़ोन के थ्रू टाइपिंग कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं कीबोर्ड है यहाँ पे। ये कीबोर्ड किसी कंप्यूटर पे नहीं लगा हुआ, ये कीबोर्ड हमने डायरेक्ट मोबाइल में लगा रखा है। ये देखिए, इसकी वायर को हम दिखा रहे हैं। इसकी वायर आगे जिस कनेक्टर से अटैच है, हमारे पास एक PS2 कीबोर्ड है। PS2 कीबोर्ड को सबसे पहले हमने PS2 USB कनेक्टर में हमने फ़िट कर रखा है। ये देखिए, इस कनेक्टर से हमने इसको PS2 USB कनेक्टर में फ़िट कर रखा है। ये देखिए, इस तरह से ये PS2 कनेक्टर जो है हमने, ये हमारे पास आगे जो कनेक्टर लगा हुआ है, ये वाला कनेक्टर PS2 USB कनेक्टर है। ये देखिए, ये इस तरह से कुछ होता है। PS2 USB कनेक्टर को फिर अब आगे हमने OTG जो कनेक्शन है, जो OTG होती है उसमें लगा रखा है, और OTG को हमने मोबाइल में लगा रखा है। तो इस तरह से यहाँ पे हमने एक ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट की एक वेबसाइट ओपन कर रखी है, और यहाँ पे एक चैप्टर जो आया हुआ है इस पे हम टाइपिंग कर रहे हैं। और इस तरह से आप बिना किसी कंप्यूटर ख़रीदे सिर्फ कीबोर्ड और ये कनेक्टर OTG ख़रीद के, आप USB कीबोर्ड ख़रीद के और OTG ख़रीद के भी ये काम कर सकते हैं। तो इसकी हेल्प से आप बिल्कुल ही सस्ते में अपना जो टाइपिंग टेस्ट है वो कर सकते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं एक बार टाइपिंग करके क्या ये काम करता है नहीं करता। पहले हम इस बॉक्स को एक बार हटा लेते हैं ताकि जो फ़ोन है और कीबोर्ड है बिल्कुल पास पास रहे। ये देखिए, इस तरह से हम कीबोर्ड बॉक्स को हटा दिया है, कीबोर्ड के पास फ़ोन को रख दिया है। और अब हम जिसमें लिखा हुआ है उसको टाइप करके देखेंगे कि क्या वो अच्छे से हमारा जो ये हमने इसमें सिस्टम लगाया है, क्या वो अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो चलिए देखते हैं हमारे पास क्या पैराग्राफ आया है। यहाँ पे देखिए, क्रेजी से जो शुरू हुआ है, ये स्क्रीन थोड़ा सा ब्राइटनेस ज़्यादा शो कर रही है, इसलिए आपको पहले मैं वर्ड दिखा रहा हूँ। क्रेजी वर्ड से शुरू है जो हमारा पैराग्राफ जो हमने टाइप करना है। ये देखिए, क्रेजी लिखा हुआ है। अब इसको हम टाइप करके देखते हैं। सी दबा के देखेंगे पहले कीबोर्ड से। ये देखिए, हमने सी दबा दिया। अब हम आर दबाते हैं और ए दबाते हैं, ए और फिर जेड, फिर वाई, स्पेस, फिर एफ़ दबा के देखते हैं। तो इस तरह से आप घर पर ही बिल्कुल ही कीबोर्ड से टाइपिंग टेस्ट सीख सकते हैं।